ये देख सकते हैं किस तरह गाड़ियां बहते हुए आ रही हैं। ये तो यूके 07 है, ये तो यूके 07 है देहरादून की। भाई शिक्षे सारे गए खत्म। 07 प्लेट नंबर निकाल लो उसकी, कौन सी है देखो गाड़ी जरा। अभी 2 गाड़ियां और फंसी है। वो वहाँ फंस गई, वो सीधी होगी, आ रही हो। वो सीधी होगी। हाँ मुर्गी आएगी, वो भी निकल गई, आएगी वो।